हेलो गाइस, तो बहुत दिनों बाद आप लोगों से मिलने का दोबारा मौका मिला है क्योंकि मैं आज फ्लाई करने वाला हूँ इंजन मॉडल 7.5 सीसी का। तो ये रहा मेरा। हाय गाइस, आगे जान जाओ। तो बस बहुत दिनों बाद वही फ्लाई स्काई आईसी के ट्रांसमीटर के साथ ये प्लेन फ्लाई होने वाला है, तो देखते रहो। और ये मुझे मौका मिला है आईटी स्ट्रिप पे फ्लाई करने का, तो बस चलो स्टार्ट करते। ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम। दो बूस्टर को लगाया इसे। चलो। उधर देखा, उधर। अब मेरे को नहीं, उधर देखो। ऐसे जाकर मैं लिया। वाह, क्या टेक ऑफ लिया भाई मैंने तो।